Uh, सबसे पहले तो मैं ये समझता हूँ कि uh, तनाज़ कश्मीर और उसके हल की फिक्र जिस कदर एम पाकिस्तान को हो सकती है मैं समझता हूँ कि शायद पाकिस्तान की दीगर सियासी जमातों में शायद ये फिक्र उस क़दर ज़्यादा ना हो उतनी ना हो जितनी एम क्यू एम पाकिस्तान के नज़रियाती जो हमारी असास् है जो हमारी सियासी बुनियाद है उसमें हम ये समझते हैं कि कश्मीर के तनाज़े के हल के लिए एम क्यू एम पाकिस्तान और भी ज़्यादा इसलिए फिकरमंद है मुस्तरब है कि हम ये समझते हैं कि जो हमारे आबाव अजदाद ने कयाम पाकिस्तान के लिए तहरी के पाकिस्तान में जो कुरबानियाँ दी बीस लाख जानों का नजराना दिया हिजरत के अमल से गुजरे ट्रेनें कटी काफले लुटे, बहनों बेटियों की असमत कुरबान हुई तो इसलिए नहीं हुई थी कि हम एक ऐसे पाकिस्तान का उसूल चाहते थे जो कि माइनस जम्मू कश्मीर हो हमने जिस पाकिस्तान के लिए जदोजहद की थी जो हमारी आज़ादी है वो उसी वक्त मुकम्मल होगी पाकिस्तान की आज़ादी भी उसी वक्त मुकम्मल होगी जब जम्मू और कश्मीर के रहने वाले जहां अक्सरियत मुसलमानों की है वो भी आज़ादी का सूरज देखेंगे वो भी मकबूज़ा कश्मीर में भारतीय जहरीत बरबरीत पसंद से आजाद होंगे जब वो भी अपनी तकदीर के फैसले खुद करेंगे और उन्होंने भी कोई आजादी का नारा बराह रास्त नहीं लगाया उन्होंने भी आजादी के नारे से पहले एक जमूरी एक महजब माशरे के फर्द होने इस दुनिया में म शहरी होने और ये कश्मीरियों को इस को ये मसला जब तक हल नहीं होगा आलमी बिरादरी के जमीर पर अवाम मुत के चार्टर पर और पूरी दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों के माथे पर कलंक का टीका होगा जब तक सलामती काउंसिल की करारदाद नंबर सैतालीस फोर्टी सेवन जो कि इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को मंजूर हुई और आज उसे बावन और चौबीस छिहत्तर साल से ज्यादा हो गए लेकिन इस करारदाद पर आज तक अमल नहीं हुआ यह आलमी जमीर से पूरे दुनिया के मजलूमों का पूरे दुनिया के पूरा अमन महज शहरियों का चाहे वो अमेरिका में रहते हों यूरोप में रहते हों चाहे वो हमारे खत्ते में रहते हों चाहे वो मकबूजा कश्मीर में रहते हों चाहे वो पाकिस्तान में रहते हों उन सब का ये सवाल है कि कश्मीर के रहने वालों को और कश्मीर के तनाज़े का मुस्किल हल कब कश्मीरियों की मुकम्मल राय और उनकी मर्जी से होगा एम क्यूम पाकिस्तान भी रोज अव्वल से पाकिस्तान की आजादी के तकमील के इस एजेंडे पर कारबंद है कि कश्मीर के तनाजे और कश्मीर के मसले के हल के लिए अवाम मुतहदा की निगरानी सलामती कौंसिल की कलारदा नंबर सैतालीस इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस की जो मंजूरी थी उसके मुताबिक वहां पर एक वेबसाइट होना चाहिए एक इसके राय का इनका होना चाहिए वहां पर एक अवी रेफरेंडम होना चाहिए जम्मू और कश्मीर के खत्े में और वहां के लोगों को भी इस दुनिया में सर उठाकर चलने का मौका मिलना चाहिए इज्जत के साथ अपनी जिंदगी गुजारने का हक होना चाहिए अपनी मीषत अपनी माशरत अपनी शहरीत और अपनी सियासत के फैसले उन्हें करने का पूरा इख्तियार होना चाहिए यह सिर्फ नाम हाँ खुद मुख्तारी से मसला हल नहीं होगा और फिर खुद मुख्तारी भी ये जो आर्टिकल तीन सौ सत्तर एब्रोगेट किया इंडिया की पार्लियामान ने भारत ने मैं समझता हूं कि उसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है वो ना सिर्फ इंसानी अखलाकी हकूक की सरहन खिलाफ वर्जी है बल्कि वानीन और बैन अवी समझौतों क्योंकि किसी ने भी सलामती की इस करारदात को वीटो नहीं किया न अमरीका ने किया न रूस ने किया जो कि बेषतर वर्षा भारत के तहादी रहा है न रशिया ने वीटो किया था इस करारदात को न अमेरिका ने किया था न चाइना ने किया था न किसी और मुल्क ने किया था यूके ने न फ्रांस ने किसी ने भी इस करारदाद को वीटो नहीं गया ये पास हुई थी अक्सरियत से और आज तक इसके बरखिलाफ कोई और करारदात पास नहीं हुई लिहाजा ये पेंडिंग एजेंडा है ये एक मामला में है जो यूएनओ से और आलमी जमीर से कश्मीर के मजलूमों का एक सवाल है इस मसले को हल होना चाहिए और एम क्यू एम पाकिस्तान जिसका मरकज और मस्कन बुनियादी तौर पर कराची है मैं समझता हूं कि अब हमें क्या करना है कश्मीर की आजादी में हमें अपना हिस्सा किस तरह डालना है देखें दो बातों की जरूरत थी कि कश्मीर पर पाकिस्तान भारत की जंगें तो हुई और उसके नतीजे में बड़ी तबाही बर्बादी बड़ा नुकसान भी हुआ लेकिन कश्मीर का मसला हनुस हल तलब है यह मसला अभी तक हल नहीं हुआ है तो एक जंगों की डिटरेंस के लिए तो अच्छा कश्मीर के मसले के हल के लिए दो बातों की जरूरत थी कि इस तरह की जंगों को किसी तरह एवॉड किया जाए रोका जाए तो पहला तरीका तो ये अख्तियार किया गया कि पाकिस्तान भी अल्लाह के फसलों गरम से एक एटमी ताकत बना तो ये तो जंगों के लिए डिटरेंस थी और इस बात का पाबंद करना था इंडिया को भी कि देखो मिया अगर जंग का रास्ता अख्तियार करना है तो फिर इंतहाई तबाही और बर्बादी का धाना खोलने के मुतादिक होगा तो पहला काम तो हो गया कि आप एटमी ताकत बन गए अब एटमी ताकत बनने के बाद जंगों पर तो आपने दे दी और उन्हें मजबूर कर दिया कि अब इस मसले के मुस्तकिल हल के लिए वहां ब्लीड करता है कश्मीर वहां खून की होली खेली जाती है वहां वहशत बर्बरीत झारियत का आए दिन रक्स होता है बेगुना मासूम कश्मीरियों का खून नाहक बहाया जाता है मेरी बहनों बेटों की असमत कुर्बान होती है जैसे क्या में पाकिस्तान के वक्त मेरे आबाजाद के साथ जो सलूक हुआ था वो आज मेरे कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ वही सलूक हो रहा है तो फिर अब अगर एटमी ताकत बन गए जंगों पर डिटरेंस तकरीबन आ गई यूएनओ की टेबिसाइट की कर्दाद रेजोल्यूशन पेंडिंग में है तो फिर अब मजाकरात और बातचीत के अलावा कोई और रास्ता नहीं है यूएनओ के पास भी कोई रास्ता नहीं है यहां से फरार का या बैकआउट होने का पूरी दुनिया के जमीर ने उन्नीस सौ अड़तालीस में उस कला को सपोर्ट किया था लिहाजा जरूरत इस बात की है कि अब एक चीज शायद रुकावट हो सकती है आप एटमी ताकत तो बन गए लेकिन अब हमें एक मासी ताकत भी बन गया अब हमें अपनी माशी खुदमुख्तारी को भी यकीनी बनाना है पूरी दुनिया की आंखों में आकर डालकर बात करनी है दुनिया की बड़ी ताकतों के साथ ये बात करनी और खुल के करनी है कि अगर ये मसला हल नहीं होगा तो ये पूरा खिता इस पूरे खिते की तरक्की इस मसले के हल ना होने की वजह से यह गमाल बनी रहेगी मजलूम कश्मीरी तो जुल्म की इंतहा और क्यामत वो तो ये मजालिम बर्दाश्त कर रहे हैं सह रहे हैं कुर्बानियाँ दे रहे हैं जद्दोजहद कर रहे हैं और जो हुत पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है एम इसके मुताबिक एम के पाकिस्तान भी अपने कश्मीरी भाइयों के साथ और खास पर आज पांच फरवरी जब योम यकजहतीय कश्मीर मनाया जा रहा है तो हम भी इस बात का आदा करते हैं कि हम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ हर हवाले से उनके साथ इंसानी अखलाकी सियासी सिफारती हमारी और जो लॉबिंग की हो सकती है सिफारती के साथ साथ जो हम एक पूरी दुनिया में राय अम्मा को इस्तेमाल करना है जहां जहां एम के एम के कारकुनान हैं मुख्तफ मुल्कों के थिंक टैंक में है यूएनओ में जाकर हम ये शुरू कर रहे हैं कि वहां पर अपने कारकुनों को अपने हामियों को पाकिस्तान के शहरियों को भेजकर इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस नंबर सैतालीस ये कब हल होगी ये को भी आईना दिखाया जाए वॉशिंगटन में और न्यूयॉर्क में भी जाकर ये मुतालबे किए जाए यूके में लंदन में ये बात यहीं पर नहीं रुकनी चाहिए और पाकिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान को भी इस ये मजबूत पॉलिसी बनाने के लिए पाकिस्तान की मीशत को कैसे मजबूत किया जाएगा पाकिस्तान के अवाम को एक पार्टिसिपेटरी जमूरीत का निजाम देकर पाकिस्तान की मीशत को मजबूत किया जा सकता है पार्टिसिपेटरी एक, एक शमूलियती शिरकती जमूरियत जो एम के एम का एक आईनी तरमीमी बिल है उसको पास करके उसको अमल करके ये मैं कश्मीर की आजादी के लिए जो तरीके हैं जो स्टेजेस हैं जो हमारी मजबूती इस्तेमाल उसको भी सामने रख रहा हूं खिलाज अक़ीदत तो हम पेश करते रहेंगे न सर झुका के जिए हम और न मुँह छुपा के जिए की नजर से नजर मिला के जिए अब अगर एक रात कम जिए तो कम ही सही यही बात है कि हम मशरे जला के जिए ये तो हम रिवायती तौर पर उन तहरीके पाकिस्तान के शौदा हों कश्मीर के शौदा हों हम ये पढ़ते रहेंगे लेकिन जरूरत इस बात की कि माशी तौर पर अपने पैरों का कैसे खड़े होंगे उसमें कराची का क्या किरदार होगा उसमें तालीम किस तरह हमें मजबूत टेक्नोलॉजी बेस्ड मीशत को कैसे हम यकीनी बनाएंगे कैसे नॉलेज बेस्ड इकॉनमी को कैसे बनाएंगे मेरे ख्याल में जितना जल्दी हम मासी ताकत बनेंगे एटमी ताकत बनने के साथ साथ इन शूं के फिर कश्मीर की आज़ादी में जो है वो चंद दिनों की बात होगी फिर महीनों और सालों इंतजार नहीं करना पड़ेगा मासी तौर पर हमें मजबूत और मुस्तैकम होना है ताकि हम जो खून नहा बहाया जा रहा है उसे बहने से भी रोके और कश्मीर के लोगों को भी जो है वो आजादी की सुबह नसीब हो पाकिस्तान जिंदाबाद जम्मू और कश्मीर के अवाम पाइंदाबाद और जो भी तहरीके हैं कश्मीर की आजादी के लिए इसबा तो राय के लिए हम मुकम्मल तौर पर उसकी हमायत और उसकी तायद करते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद